हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा परिंदा भी है जिसमें खूबियां ही खूबियां है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बाज यानी शाहीन की, जो अपने रफ्तार, जहानत और ताकत के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है। ये परिंदा जमीन पर सबसे तेज उड़ने वाला शिकारी है, जो 380 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से प्रवास कर सकता है। और इसकी नजरें इतनी तेज होती है कि ये 2 किलोमीटर दूर बैठे शिकारी को भी आसानी से देख सकता है। ये सिर्फ एक बेहतरीन शिकारी ही नहीं, बल्कि अपने मालिक का वफादार भी होता है। यही वजह है कि अरब और कई बादशाह इस परिंदे को पालने के शौकीन है। दोस्तों, अगर आपको बाज के बारे में ये दिलचस्प बातें पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और मजीद ऐसी ही हैरत अंगेज हकाइक जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।